हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑटोमोबाइल ऑटो वर्क्स। आज की मेरी बुकिंग थी मित्सुबिशी लैंसर की सर्विस। तो सर्विस करने के लिए मैंने गाड़ी को किया इंस्पेक्ट, कूलेंट, ऑल द फ्लूइड लेवल्स। और इंस्पेक्शन करने के बाद सारे लेवल्स वगैरह ठीक थे। लास्ट टाइम मैंने इस गाड़ी की टाइमिंग बेल्ट रिप्लेस की थी और वाटर पंप। तो इसमें सिर्फ होगा ऑयल फिल्टर और एयर फिल्टर इसका गंदा था, तो इसका एयर फिल्टर रिप्लेस होगा। तो गाड़ी के पार्ट्स ऑयल फिल्टर मैं ऑलरेडी ला चुका हूँ। तो ये करने के लिए मैंने गाड़ी को किया वार्म। गाड़ी वार्म करने के बाद मैंने इसका किया ऑयल ड्रेन। ऑयल ड्रेन करने के बाद सम प्लग को टाइट करके मैंने इसका रिप्लेस किया ऑयल फिल्टर। ऑयल फिल्टर रिप्लेस करने के बाद इसका रिफिल किया इंजन ऑयल। ये सब करने के बाद इंस्टॉल किया इसका एयर फिल्टर और गाड़ी को उतारा जैक स्टैंड से। करने के बाद इसका ओल्ड ऑयल किया डिस्पोज और गाड़ी को करेंगे अब स्टार्ट। इसके बाद गाड़ी को किया स्टार्ट। इसमें लगाया सर्विस स्टिकर। इस गाड़ी में कोई इश्यूज़ नहीं था, इसकी सर्विस हो गई थी ऑल डन। तो ये सब करने के टाइम पे कस्टमर की कॉल आई थी कि उनकी टोयोटा कोरोला मिसफायर कर रही है। तो अब मैं जा रहा हूँ उस गाड़ी को चेक करने के लिए। तो ये गाड़ी को जब मैंने चेक किया, ये गाड़ी है टोयोटा कोरोला। इस गाड़ी को जब मैंने चेक किया तो इसमें इंजन लाइट ऑन थी, और जब मैंने स्कैन टूल इसमें लगाया तो इसमें मिसफायर का इशू आ रहा था। तो गाड़ी को स्कैन करने के बाद इसमें फॉल्ट आ रहा था सिलेंडर 3 मिसफायर। तो इसके सिलेंडर नंबर 3 में जो इग्निशन कोयल है वो मैं करूँगा रिप्लेस। तो सिलेंडर नंबर 3 की कोयल मैंने कर दी है रिप्लेस। ये करने के बाद स्कैन टूल को दोबारा किया अटैच। तो इसमें इंजन लाइट को मैंने क्लियर किया और गाड़ी को दोबारा किया स्टार्ट। अब इसमें कोई मिसफायर नहीं था। अब मैं गाड़ी को दोबारा करूँगा स्कैन। तो इसके फॉल्ट कोड को मैंने सारा किया क्लियर। तो इसी के साथ ये गाड़ी हो गई थी कंप्लीट।
If you're watching my video, please do follow and subscribe. Thank you very much for watching.